नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Lenovo G50 लैपटॉप में कीबोर्ड किस तरह से चेंज करना है, या हार्ड डिस्क आपको अपग्रेड करनी है या हार्ड डिस्क चेंज करनी है तो किस तरह से करनी है, और रैम अपग्रेड करना है या रैम आपकी ख़राब हो चुकी है उसे रिप्लेस करना है तो वो किस तरह से करना है। साथ ही दोस्तों, यदि आपको कीबोर्ड आपका ख़राब हो गया लैपटॉप का तो कीबोर्ड भी आपको किस तरह से रिप्लेस करना है। और उसके बाद क्या करना है दोस्तों, आपको आप इसका बॉटम बेस जैसे ही खोलते हैं वहाँ से आप दोस्तों अपनी हार्ड डिस्क, रैम और जो प्रोसेसर का फ़ैन होता है उसको क्लीन कर सकते हैं। तो दोस्तों, कीबोर्ड चेंज करने के लिए आपको क्या करना है कि आप लैपटॉप को जो है सीधा करेंगे और स्क्रू ड्राइवर से जो है तो आप कीबोर्ड को थोड़ा सा बाहर निकालेंगे। इससे पहले दोस्तों, आपको जो बॉटम के सारे स्क्रू हैं वो सारे स्क्रू आपको खोलने हैं, क्योंकि उसमें से 3 जो है कीबोर्ड के भी स्क्रू होते हैं। वो स्क्रू आप खोलेंगे और उसके बाद आप जो कनेक्टर है, कनेक्टर से कीबोर्ड को निकाल देंगे। और इसी तरह से आप यदि नया कीबोर्ड आपको लगाना है तो इसी तरह से आपको कनेक्टर में नया कीबोर्ड डाल के उसको लगा देना है। तो जैसे दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं, जो इसका कूलेंट है, जो इसका थर्मल पेस्ट है, वो जो है यहाँ पे ख़राब हो चुका है। तो मैं क्या करूँगा, उसकी जगह पे जो ये खाली जगह है यहाँ पे नया थर्मल पेस्ट में लगा दूँगा। तो इससे क्या होगा कि जो मेरा प्रोसेसर एकदम हीटअप हो रहा है वो थोड़ा इतनी जल्दी हीटअप नहीं होगा। तो यहाँ पे इस तरह से थर्मल पेस्ट लगा के मैं इसको जो है दोबारा से बंद कर देता हूँ।
तो दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा, आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल में नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह के वीडियोज़ और अपडेट आपको आगे भी मिलते रहें। धन्यवाद। जय हिंद।